क्या तुमने कभी सोचा हमें हिचकी क्यों आती है? ज्यादातर लोग सोचते हैं कि ये गले से आती है, लेकिन असल में इसकी शुरुआत वहां से नहीं होती। तो फिर ये आवाज आखिर आती कहां से है, मैं बताता हूं। लेकिन अगर आपको कभी हिचकी आई है तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट में दिल भेजो। हिचकी तब शुरू होती है जब आपके फेफड़ों के नीचे मौजूद डायफ्राम अचानक अपने आप सिकुड़ जाती है। इस ऐंठन की वजह से आप तेजी से सांस अंदर खींचते हैं। जैसे ही हवा तेजी से आपके गले से नीचे जाती है, आपकी वोकल कॉर्ड्स बिना चेतावनी के अचानक बंद हो जाती हैं। हवा के इस अचानक रुकने से ही हिचकी